नमस्कार दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे स्नोर का हिंदी में क्या अर्थ होता है। सबसे पहले हम इसकी स्पेलिंग को जान लेते हैं। इसकी स्पेलिंग होती है SNORE। SNORE स्नोर, स्नोर। आइए दोस्तों, अब हम इसका हिंदी में अर्थ भी जान लेते हैं। इसका हिंदी में अर्थ होता है खर्राटे, खर्राटे। आइए दोस्तों, अब हम इसे कुछ सेंटेंसेस की सहायता से और अच्छे से समझ लेते हैं। डज द पेशेंट स्नोर हैवीली और स्टॉप ब्रीदिंग ड्यूरिंग स्लीप? क्या मरीज नींद के दौरान जोर से खर्राटे लेता है या उसकी सांस रुक जाती है? लाउड स्नोर्स कमिंग फ्रॉम द अपस्टेयर्स बाथरूम इंडिकेटेड ही वाज asleep। ऊपर के बाथरूम से आती तेज खर्राटों से पता चल रहा था कि वह सो रहा है। अपनी इंग्लिश को और बेहतर बनाने के लिए ऐसी अनेक वीडियो हमारे YouTube चैनल पर उपलब्ध हैं और आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए हमारे YouTube चैनल A to Z वर्ड मीनिंग को सब्सक्राइब करके घंटी के आइकन को ज़रूर दबाएं। और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।